एक प्रकार से दिल्ली के लोगों के लिए एक बहुत बड़ी समस्या का सामना है। लोग मुसीबत में हैं। स्कूल बंद हो गए हैं 9वीं कक्षा तक के। मुझे भी खांसी हो गई है पॉल्यूशन के कारण। घर में बैठ करके भी लोग सुरक्षित नहीं है। एयर प्यूरीफायर भी फेल हो गए हैं। घर के अंदर एयर प्यूरीफायर चल रहा है और पॉल्यूशन 500 के पार है। ये हालात हैं दिल्ली के। तो मैं समझता हूं कि आखिर हम जाए तो जाए कहां। आज दिल्ली से लोग पलायन कर रहे हैं और इसकी जिम्मेदारी केजरीवाल सरकार 10 साल का हिसाब देना पड़ेगा।